राजदह धाम झारखंड राज्य के गिरिडीह जिले के सरिया प्रखंड में स्थित एक प्रसिद्ध धार्मिक और पर्यटन स्थल है। राजदह धाम चारों ओर से घने जंगलों और बड़े बड़े चट्टानों से घिरा हुआ। यहाँ भगवान शिव, माता पार्वती, नंदी और बजरंग बली के मंदिर स्थित हैं, जहाँ श्रद्धालु पूजा अर्चना के लिए आते हैं। उत्तर वाहिनी में स्नान करने से गंगा स्नान के बराबर पुण्य प्राप्त होता है, ऐसी मान्यता है। ये क्षेत्र महाभारत काल से भी संबंध रखता है, जहां भगवान शिव ने अर्जुन को पाशुपत अस्त्र प्रदान किया था। राजदह धाम झारखंड राज्य के गिरिडीह जिले के सरिया प्रखंड में स्थित एक प्रसिद्ध धार्मिक और पर्यटन स्थल है। राजदह धाम चारों ओर से घने जंगलों और बड़े बड़े चट्टानों से घिरा हुआ। यहाँ भगवान शिव,